जहरीले कफ सिरप ने उजाड़ दी दुनिया। 1 हफ्ते इलाज चला तो उस दौरान उसको सूजन आने लगी शरीर में और उसकी यूरिन बंद हो गई। ऑटो बिक गया, 4 लाख रुपए खर्च किए। मेरे पास एक ऑटो थी, ऑटो बेचा मैंने। लेकिन अपने लाल को नहीं बचा सके। उसके फिर 13 सितंबर को फिर उसकी डेथ हो गई इस रात में। और अब घर में